ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦୀପାବଳିର ଶୁଭକାମନା। ହାଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଁ ରାଜା ଆପଣଙ୍କୁ ଅନେକ ଅନେକ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ସାର୍ ଓଡ଼ିଆ ଟ୍ୟୁସନ୍ ଫ୍ୟାମିଲିକୁ। ଆମର ଅପକମିଂ ହାଇସ୍କୁଲ ଟିଚର୍, ୱେଷ୍ଟେଟ୍, LTR, ଯେକୌଣସି ମାନେ TGT ସାଇନ୍ସର ଏକ୍ଜାମ୍ ହେବାକୁ ଯାଉଛି, TGT CBZର, ସେ ପାଇଁ ଆମ ଟ୍ୟୁସନ୍ ଫ୍ୟାମିଲି ତରଫରୁ ଗୋଟେ ନ୍ୟୁ ବ୍ୟାଚ୍ ଲଞ୍ଚ ହୋଇଛି। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓକୁ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଦେଖିଲା ପରେ ସାଟିସ୍ଫାଏ ଥିବେ କ୍ଲାସ୍ରେ, ତାହେଲେ ଭିଡ଼ିଓ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରିବେ, ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ। ତା ସହିତ ଯଦି ଜଏନ୍ ହେବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ବାୟୋଲୋଜିର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସିଲାବସ୍ ୱିଥ୍ PDF, ୱିଥ୍ ଆପଣଙ୍କ ଡାଉଟ୍ କ୍ଲିୟରିଂ, ୱିଥ୍ MCQ, ୱିଥ୍ ମକ୍ ଟେଷ୍ଟ, ସବୁ କିଛି ଆପଣଙ୍କୁ ଦିଆଯିବ ୱିଥ୍ ଫୁଲ୍ ସାଟିସ୍ଫେକ୍ସନ୍ ସହିତ, ତାହେଲେ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହେବାକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ରହିଲା ଅନୁରୋଧ। ତାହେଲେ କ'ଣ କରିବେ ନା, ନମ୍ବରଟା ଲେଖି ରଖନ୍ତୁ 7708 77 08 358 358 238। ଏଇ ନମ୍ବରରେ ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ କରିବେ କି ସାର୍ ମୁଁ ଜଏନ୍ ହେବାକୁ ଚାହୁଁଛି ନ୍ୟୁ CBZ ଫ୍ୟାମିଲିରେ, ଆପଣ ମୋତେ କାଇଣ୍ଡଲି ଆଡ଼୍ କରନ୍ତୁ। ସୁଜିତ ସାର୍ଙ୍କର ଏଇଟା ହେଉଛି ସାର୍ ଓଡ଼ିଆ ଟ୍ୟୁସନ୍ ଫ୍ୟାମିଲି, ସାର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଜଏନିଂ ପ୍ରୋସେସ୍ କହିଦେବେ, ଆଉ ସବୁକିଛି ଆପଣ ଫି କେତେ, କେମିତି କ୍ଲାସ୍ ହେବ, କ'ଣ ହେବ, ସବୁକିଛି ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍ ସାର୍ଙ୍କ ପାଖରୁ ପାଇଯିବେ। ଡେରି ନକରି ଆଜି ଆମର ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍ କ୍ଲାସ୍, ମୋର ଆଶା କି ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍ କ୍ଲାସ୍ ଛୋଟ ହେଉ କିନ୍ତୁ ବେଷ୍ଟ ହେଉ। ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ମୋ ସହିତ ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଇୟର୍ରେ ହାଇସ୍କୁଲ ଟିଚର୍ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରିଛନ୍ତି ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ, ସେମାନଙ୍କୁ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍ କୌଣସି ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ। ଆଉ ସେମାନେ କେତେ ପରସେଣ୍ଟ ସାଟିସ୍ଫେକ୍ସନ୍ ଥିଲେ ଆପଣ ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଇୟର୍ର ପିଲାମାନଙ୍କୁ ପଚାରିବେ। ଆଉ ଆପଣଙ୍କୁ ଜୋରଦାର ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରାଇବାର ଦାୟିତ୍ୱ ଆମର, ଆଉ ଆମର ଯେମିତି ଜୋସ୍ ଅଛି ଆପଣଙ୍କୁ ସେମିତି ଜୋସ୍ରେ ପଢ଼ନ୍ତୁ। ନୋଟିଫିକେସନ୍କୁ ଅପେକ୍ଷା କରିକି ରହିଲେ ସଂସାର ଭାସିଯିବ, ଆପଣ ନୋଟିଫିକେସନ୍କୁ ସାଇଡ଼୍ କରନ୍ତୁ, ମୋତେ ପଢ଼ିବାର ଅଛି। ସେଇ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଯାହାର ଅଛି ଆମ ଟ୍ୟୁସନ୍ ଫ୍ୟାମିଲିରେ ଜଏନ୍ କରନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କୁ ଜବ୍ କରାଇବାର ଦାୟିତ୍ୱ ଆମର। ଫାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍କୁ ଯିବା ଡେରି ନକରି, ଆମେ ଆଜି ସେଲ୍ ବାୟୋଲୋଜିରୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଜୁଲୋଜିର ସେଲ୍ ବାୟୋଲୋଜି ଚାପ୍ଟର ଅଛି, ଆପଣ ୱେଷ୍ଟେଟ୍ ବା ହାଇସ୍କୁଲ ଟିଚର୍ର ମେନ୍ସ ସିଲାବସ୍କୁ ଦେଖିବେ, ସେଥିରେ ସେଲ୍ ବାୟୋଲୋଜି ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଚାପ୍ଟର। ଆଉ ସବୁଠାରୁ କ'ଣ ହେଉଛି, ବେସିକ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ସେଉଠୁ ଆସେ, ସବୁ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ସେଇ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଡ଼େ। ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ସେଲ୍ ବାୟୋଲୋଜି ବା ସେଲ୍ ବିଷୟରେ, ବା ଯାହାକୁ କୁହନ୍ତି କୋଷ। ଆମେ ଛୋଟବେଳେ କ'ଣ ହେଇଥିବା ନା, ସବୁ ଜିନିଷକୁ ଭାଙ୍ଗିକି ଦେଖନ୍ତି। ବାପା ଆଣିକି କ'ଣ କରିଥିବେ, ସେ ଧୂମା ଚାଲେ ଯେଉଁ ମାନେ ମ୍ୟୁଜିକ୍ ବାଜା ବାଜୁଥିବା ଯେଉଁ ମୋବାଇଲ୍ଟା ଦିଅନ୍ତି, ଆମେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ତାକୁ ଖୋଲି ପକାଇକି ଦେଖିବା ତା ଭିତରେ କ'ଣଟା ଅଛି, କ'ଣ ପାଇଁ ସେ ବାଜିଲା, ତା ସ୍ପିକର୍ ଖୋଲି ପକାଇଥିବା, ତାର ଖୋଲି ପକାଇଥିବା, ଏମିତି ହୁଏ କି ନାହିଁ। ସେମିତି ଏବେ ସାଇନ୍ସର ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ୍ ସବୁ ହେଉଛି, ଆମର ଷ୍ଟେମ୍ ଏଜୁକେସନ୍ ଲଞ୍ଚ ହେଇଛି STEM, ସେମାନେ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ନା, ସବୁ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ନା, ପାର୍ଟକୁ ଖୋଲିକି ଦେଖି ପକାଉଛନ୍ତି ଛୁଆମାନେ। ତର୍ଜୋ ସବୁ ଦିଆହେଉଛି, ହ୍ୟୁମାନ୍ ତର୍ଜୋ, ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ, ଯିବେ ଗୋଟେ ମ୍ୟୁଜିୟମ୍କୁ ଯିବେ, ତାକୁ ଛୁଇଁକି ଦେଖିବେ କି ନାହିଁ। ବା ଆପଣ ଗୋଟେ ନୂଆ ଫୋନ୍ ଲଞ୍ଚ ହେଇଛି, ତାକୁ ଖୋଲିକି ଦେଖୁନାହାନ୍ତି ଟିଅରିଂ କରାହେଉଛି କି ନାହିଁ, ଏଇଟା ତା'ର ମଦରବୋର୍ଡ଼, ଏଇଟା ତା'ର ବ୍ୟାଟେରୀ, ଏଇଟା ତା'ର କ୍ୟାମେରା, ସବୁ ଜିନିଷକୁ ଆମେ ଭାଙ୍ଗିକି ଦେଖନ୍ତି। ଆମର କ୍ୟୁରିଓସିଟି ଥାଏ କି ତା କେଉଁ ଜିନିଷକୁ ନେଇକି ତିଆରି ହେଇଛି। ତାହେଲେ ଆମେ ଆଜି ଜାଣିବା କି ଗୋଟିଏ ଲିଭିଂ ଅର୍ଗାନିଜିମ୍, ଗୋଟେ ଜୀବନ୍ତ ମାନେ ଗୋଟେ ଜୀବଟି କାହାକୁ କାହାକୁ ନେଇକି ତିଆରି ହେଇଛି, କେମିତି ତିଆରି ହେଇଛି, ସେଇଟା ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା। ଯେତେବେଳେ ଆମମାନଙ୍କୁ ଏଇ ପ୍ରଶ୍ନ ଆସେ କି ଗୋଟିଏ ଜୀବ କାହାକୁ ନେଇକି ଗଢ଼ା ହେଇଛି, ମାନେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜିନିଷ କିଛି କିଛି ମ୍ୟାଟେରିଆଲ୍ ବା କିଛି କିଛି ବସ୍ତୁ ନେଇକି ନେଇକି ଗଢ଼ା, ସେମିତି ଆମର ଯେଉଁ ଜୀବ ଶରୀରଟା କେଉଁ ଜିନିଷଟାକୁ ନେଇକି ଗଢ଼ା ହେଇଛି, ସେଇ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା। ତାହେଲେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଏଇଟା କି ଅଲ୍ ଲିଭିଂ ଅର୍ଗାନିଜିମ୍ସ ଆର୍ ମେଡ଼୍ ଅପ୍ ଅଫ୍ ସେଲ୍ସ, ମାନେ ସବୁ ଜୀବନ୍ତ କୋଷଙ୍କ ଶରୀର କାହାକୁ ନେଇ ଗଠିତ ନା, କୋଷକୁ ନେଇକି ଗଠିତ, ଏଇଟା ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି। ତାହେଲେ ସେ କୋଷଟା କ'ଣ, ତାରି ବିଷୟରେ ଡିଟେଲି ପଢ଼ିବା। ମାନେ ଯଦି ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା, ଆମ ଶରୀରକୁ ଭାଙ୍ଗିକି ଦେଖିବା, କିଛି ଥାଉ ନଥାଉ ସେଥିରେ କୋଷ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଥିବ। ତାହେଲେ ସେଇ କୋଷ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା, CELL ମାନେ ବାୟୋଲୋଜିରେ କୋଷ। ଏଇ ସେଲ୍ଟା କ'ଣ, ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ ନା, ଯେତେବେଳେ ଧର ଜଣଙ୍କର କ'ଣ ଅଛି ନା, ଜଣେ ଟିଚର୍ ଚାକିରି କରିଲେ, ଆପଣ ଟିଚର୍ ଚାକିରି କରିଲେ, ବହୁତ ପଇସା ଇନକମ୍ କଲେଣି, ବର୍ଷକୁ ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ ନା 6-7 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ଇନକମ୍ କରୁଛନ୍ତି, ଗୋଟେ ନୂଆ ଘର ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କରିବେ। ନୂଆ ଘର ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କରିବା ପାଇଁ ହେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁ କ'ଣ କ'ଣ କଲେକ୍ସନ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ ନା, ଫାଷ୍ଟ ଇଟା ଆଣିବେ, ବ୍ରିକ୍ ଇଟା ଆଣିବେ କି ନାହିଁ, ଇଟାକୁ ସବୁ ଯୋଡ଼ି ଯୋଡ଼ି କରିକି କ'ଣ କରିବେ ନା, କାନ୍ଥ ବନେଇବେ। କାନ୍ଥକୁ ସବୁ 2-4 ଲେଖା କାନ୍ଥ ଯୋଡ଼ି ହେଇକି ଗୋଟେ ଗୋଟେ ରୁମ୍ ବା କୋଠରୀ ହେବ କି ନାହିଁ, ରୁମ୍ ତିଆରି ହେବ। ଆଉ 2-4-5-10 ରୁମ୍କୁ ନେଇକି ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ, ଗୋଟିଏ ଘର ତିଆରି କରିବେ କି ନାହିଁ, ବଡ଼ ଘର ତିଆରି କଲେ ଆପଣମାନେ କ'ଣ କରିବେ, ଏବେ ଘରକୁ ଭାଙ୍ଗିବେ। କାହିଁକି ନା, ବେଦାନ୍ତ କମ୍ପାନୀ ଆସିଛି, କୋଲ୍ ମାଇନ୍ସ କରିବ, ଆପଣଙ୍କ ମାନେ ଜାଗାଟା ସିଫ୍ଟ ହେଇଯିବ, ଆପଣ ସେଥିପାଇଁ ଘରକୁ ଭାଙ୍ଗିବେ। ଯଦି ଘରକୁ ଭଙ୍ଗାଯିବ,
आमे घर को भांगिले कौन पाइबा, घर को भांगिले रूम सब पाइबा, रूम को भांगिले सब कांथ थिबो पाइबा, कांथ को जदि भांगी पकेबा शेष रे कौन मिलिबो, इटा ही आमको मिलिबो। माने जदि आमे गोटे घर को पूरा छोटो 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 खंड रे भांगिबा सर्वशेष रे आमको कौन मिलिबो ना इटा मिलिबो। सबा शेष रे जो जिनसटा मिले ताको कोंती एकक, माने सबुठा छोटो एकक काहा को नेकी कौ छोटो छोटो जिनिस को नेकी घर तयारी हेछि ना इटा को नेकी तयारी हेछि। जदि इटा आमको छाड़ी दबा घर तयारी हेइ परिबो कि नाही, सेमिति जदि आमे गोटिए जीवर शरीर को कौन करिबा ना छोटो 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 खंड रे भांगिबा सबुठारु छोटो यूनिट बा छोटो एकक कौन पाइबा कोष पाइबा। सिमिलरली आमे एमिति घर तयारी कले सिमिलरली आमे कौन करिबा ना जीव को तयारी करिबा। केमिति जीवर तयारी हबो बुझिबा को चेष्टा करिबे, विथ कांसेप्ट रे जिबे, न बुझिले कमेंट रे कमेंट करिकि कहिबे, आउ आपनको पर्सनली गाइडेंस होलिया करा जिवो। फास्ट आपण कौन कले ना जीव शरीर को गढ़े ना कोष को आणिले, सेल कोष कोष मिसिकी कौन तयारी हला ना टिश्यू तयारी हला, टिश्यू टिश्यू सब मिसिकी ऑर्गन तयारी हला, ऑर्गन ऑर्गन मिसिकी ऑर्गनिज्म तयारी हला बा जीव तयारी हला। ताले आमे जदि गोटे जीव को भांगिबा एतुर ऑर्गन पाइबा, ऑर्गन को भांगिले टिश्यू पाइबा, टिश्यू को भांगिले सेल पाइबा कि नाही। ता माने जदि आमे गोटे जीव को छोटो छोटो खंड करके काटिबा शेष को कौन बंची थिबो ना कोष बंची थिबो। ताले एथिरु आमको आइडिया लागुची कौन ना आम जीव शरीर मौलिक एकक, मौलिक माने कौन जेटा नहले नचले, से भाया कोष नहले आम शरीर गठन हो पारिबो नाही। ताले सबुठारु अति आवश्यक छोटो एककटा किए हला ना कोष हला, सेई कोष विषय रे पढ़िबा। ताले आमर शरीरटा काहा को नै कि गढ़ा हेछि ना सबुठारु छोटो छोटो एलिमेंट छोटो छोटो उपादान कोष को नै कि गढ़ा हेछि, सेई कोष विषय रे आमर आज डिटेल एनालिसिस हेबो। सेल, द टर्म सेल इज डिराइव्ड फ्रॉम द लैटिन वर्ड सेलुला। ताहले ए जो सेल कथा कुहा होची कोष को इंग्रजी रे सेल कुहा होची कोन पई ना ये गोटे लैटिन शब्द सेलुला रु आसीची। सेलुला होची सिंगुलर, सेलुली होची प्लुराल, माने एक वचन सेलुला। से सेलुला गोटे लैटिन शब्द जहार माने होची छोटो छोटो घर बा स्मॉल कंपार्टमेंट। कंपार्टमेंट माने कोन ट्रेन रो जो डब्बा, ट्रेन जमी तायरी गोटे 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 डब्बा को सब जोड़ा जोड़ा है कि बड़ ट्रेन तायरी कि नहीं, सेमती छोट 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 सेल गुड़ाक जोड़ी जोड़ी कर जोड़ी जोड़ी करी आम बड़ कौन है ना जीवन शरीर गोटे लिविंग अर्गानिजम गढ़ाई। यही सेल कथाटा प्रथम किए कही केमी कहले तार डिस्कवरी केमी है आज आम से पढ़ा। एक्सपेरिमेंट बाय रॉबर्ट हुक, जेतेबेले सेल कथा उठिबो आपण रॉबर्ट हुक कथा मन पकेबे आउ केते मसीहारे 1665 गोटे काम करिवे आपण जेतेबेले थ्योरी देखुचंती गोटे पेन पेपर धरे के बसिबे हाई टिके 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 नोट कला बेले मेंशन करिवे आउ पीडीएफ टा आपणको चैप्टर जेतेबेले एंड हे जिवो आपणको मिलि जिवो हेते पई टेंशन नबार नाही। दुई तीन टा बुक जदि आपण पाखरे थिवो ताको फॉलो करिवे आउ आमो नोट को फॉलो करिवे थ्योरी बुझिबे आउ आमर आशा 100% आपण एमसीक्यू अटेंड करि परिबे। आमर गोटिए लक्ष्य होउछि आमे एमिति पढ़िबा कि जो एमसीक्यू आसिबो आमे विथ कांसेप्ट ताको कोन करिबा समाधान करिके तार आंसर क्विक सॉल्यूशन करि परिबा। 1665 रे रॉबर्ट हुक प्रथमे कोन करथिले ना जने वैज्ञानिक से एई कोष कोन मा जीव शरीर काहा को नै कि गढ़ा हेछि तार एक्सपेरिमेंट करथिले। से एक्सपेरिमेंट करिया पई कोन कले ना गोटे एक्सपेरिमेंट मटेरियल कलेक्शन कले, से मटेरियल कोन ना ओक गछ, समस्ते ओक गछ ना सुनिथिबे। सेई ओक गछर बार्क, बार्क माने बकल, ता बाहर पटरे जो बकल थाए देखिथिबे गछर बाहर पटे जो बकल लागिथिबो सेमिति ओक गछर बकल को से कलेक्शन करिकि आनिले, खंडे काटिकि आनिले, आनिकि सेई ओक गछर साइंटिफिक नेम पचारिथिबो कोन पचारिथिबो रॉबर्ट हुक सेल डिस्कवरी समय रे जो प्लांट को एक्सपेरिमेंटल मटेरियल रूपे व्यवहार करथिले से गछटा किए से होची ओक गछ, ताको स्पैनिश ओक भी कहि कहि कहंती। से ओक गछर साइंटिफिक नेम होची कोरेकस सबर, मन रखिथिबे एटा होची तार जेनेरिक नेम, एटा होची साइंटिफिक नेम, आपण करिबे अंडरलाइन करके तळे लिखिबे बा एटा को मन रखि देबे कि ओक गछ को से एक्सपेरिमेंटल मटेरियल रूपे कलेक्शन करिले आणिके कोठी देखिले ना गोटे माइक्रोस्कोप अंडर रे देखिले। जेतेबेले देखिले से कोन देखि जंती हे देखंतु एटा होचंती किए
ना रॉबर्ट हुक केते मसीहारे 1665 मसीहार कथा से यही भाया कौन कले ना ओक गछर खंडे बकल को काटिक बाहर कले आणिक कौटी देखिले ना सेत बड़क सिंपल माइक्रोस्कोप थिला बा जो माइक्रोस्कोप थिला से माइक्रोस्कोप अंडर देखिले माइक्रोस्कोप रे कौन हेबो ना गोटे स्मॉल जिनसटा मैग्निफाइंग हो कि बड़ देखा जीव से कौन कले ना क्लीयर विजिबल माइक्रोस्कोप देखिले आई बार्क को देखला बेल जान लें कि ता भीतर जमी छोट छोट महु फेणारे जमी सब घर थाए से घर गोटा अच्छे ताहले लाटिन शब्द सेलुलार अर्थ छोट घर जानिले कि ये घर गुड़ा अच्छी से होची सेलुला शब्द सहित तार सिमिलारिटी अच्छी तार ना दे देले सेल सेल माने कौन ना छोट छोट घर सदृश जिनिष सबू जीवन शरीर भितर अच्छी से तार ना दिगला सेल ताले सेल रो डिस्कवरी किए कले ना रॉबर्ट हुक कले केते मसीहारे 1665 मसीहारे कोई गच्छ उपर एक्सपेरिमेंट कले ना कोरेकस सबर जहाँ कहते आप स्पेलींग जमी कर प्रोनाउनसीएसन कि मतलब ना आम कोरेकस मैंने प्लांट उपले से स्पानिक वोक भी कहते कई कई से गच्छर क्या कि एक्सपेरिमेंट मेटेरियल कले ना बकल जानते बार्क को नहीं एक्सपेरिमेंट कर मैंने गोटे गच्छर आप पार्ट काटि आणिले सी जीवन थी ना मृत थी ऑटोमेटिक कथा से मरी ही जाइए से जो बार्क डिस्कोप मान आनी है डेड थिला यहाँ मन रखीदे कि डेडटा को गोटे मृत बार्कटा को लेकिन एक्सपेरिमेंट कले से बार्क भितर कौन सब देखिले माइक्रोस्कोप पकईकी देखिले देखिले भितर एमती महु फेणा भाया हनी कम जमी थाए छोट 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 सब घर अच्छी से आईडिया लगे कि एटा गोटे कोठरी भलिया देखिया को यार लाटिन ना सेलुलारु मु याकु सेल देबी माने इंस्पायर हे कि देले से लाटिन शब्दरु नाम दे देले इंग्रजी रे सेल ए डिस्कवरी कथा कुहा जाइछि लेखा हला से लाटिन शब्द जो सेलुला तार अर्थ होची स्मॉल कंपार्टमेंट बा घर भलिया सदृश कोठी थिला ना बार्क भितरे थिला से छोट छोट घर को नाम दे देले कौन ना सेल दे देले एटा को कोष थिला ना जीवंत कोष कहिछि दिस वाज ए डेड सेल ताहले जो एक्सपेरिमेंट करथिले रॉबर्ट हुक ओक गछर बार्क को नहीं कि सी हूँ डेड सेल थिला एटा हमर प्रमाणित होउछि केते मसीहारे इन 1665 रॉबर्ट हुक डिस्कवर्ड सेल फॉर द फर्स्ट टाइम पचरा थिबो प्रथम थर पई कोषर जनक जनक माने सृष्टिकर्ता सीतांकर बापा जनक थिले कि नाही सीतांकु सी माटी तलु सृष्टि करथिले माने खोजी कि अनुसंधान करिकि बाहर करथिले सेमिति जिए जनन प्रक्रिया रे सृष्टि करे बा प्रोड्यूसर जहाँ को कहती बा सृष्टिकर्ता कही परिबा बा ताकु कहती कोषर जनक जी कोष को आविष्कारक भी कही परिबा डिस्कवर से कोष को आविष्कार करिसंती तांको ना होची रॉबर्ट हुक आपण कोन करिवे ना दुई चार थर प्रैक्टिस करिवे साइंटिस्ट को नेम को प्रैक्टिस करिवे वीडियो देखिवे प्रैक्टिस करिवे वीडियो देखिवे प्रैक्टिस करिवे नहले आपण कोन पढिले रिविजन करिवे क्विक रिविजन गोटे वीडियो देखिली वीडियो देखला परे मोर केते कोन मन अछि संगे संगे निजो के एक्सपेरिमेंट करिवे निजो को टेस्ट करिवे कि मु आज सेलटा पढिली कि मु केते सटिस्फाई अछि सेल उपर निजो को प्रश्न पचारिवे केते मसियारे 1665 किए से रॉबर्ट हुक कौ गछ ओक गछ एमती एक्सपेरिमेंट जिते निजो उपरू करिवे सेते मन रहिबो प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट जिते प्रैक्टिस करिवे सेते मन रहिबो आउ समस्त प्रिपेरेशन है कि सब कोन करूचंती सब किछ रे बेस्ट हे कि बाहरूचंती आपन निजो को बेस्ट करंतु आ बेस्ट मीडियम सहित जॉइन करले बेस्ट प्लेटफॉर्म रे जॉइन करले आपन को फ्यूचर बेस्ट हे कि ऑटोमेटिक बाहरिबो ताले सेति पई ही इज रिगार्डेड आज द फादर ऑफ सेल ताहले सेल रो जनक बा फादर बोली कहा को कहा जाए बापा आमर बापा किए माने आमुक जी जन्म देचंती कोषर जन्मदाता किए से ना रॉबर्ट हुक ताहले सेलटा कौन आम जानले सेल हूँ सबुठारु छोट एकक आम शरीर कि ना सेल इज द बेसिक एंड स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ लाइफ तार जीवर गोटे जीवन सबुठारु छोट एकक किए ना सीए हूँ कोष एम एति जानले जदि आम कौन कर ब्रॉड सेन्स देखा तार डेफिनेशन कौन तेल डेफिनेशन को जदि जीवा आम कौन पाइबा ना डेफिनेशन जदि जीवा इन ब्रॉड सेन्स द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ इज कॉल्ड एज सेल माने गोटे जीवर स्ट्रक्चरल माने गाठनिक फंक्शनल माने कार्य करिवार एकक गोटे जीवर सांगठनिक ओ कार्य करिवार एकक होची कोष परीक्षा रे पडिथिबो हु इज कॉल्ड एज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ आपण ऑप्शन देखिबे सेल को बाछिबे ही एक्सप्लेन्ड ही के ना रॉबर्ट हुक एक्सप्लेन्ड ऑल हिज ऑब्जर्वेशन इन हिज बुक माइक्रोग्राफिया सी जो सेल ऊपर जो ऑब्जर्वेशन करले
ଅବଜରଭେସନ ମାନେ ଆପଣ ଗୋଟେ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ କରିକି ସକ୍ସେସ୍ ପାଇଯିବା କ'ଣ ଗୋଟିଏ ଦିନର କଥା କି? ବହୁତ ଦିନ ଲାଗିଥିବ, ଆଉ କ'ଣ ଗୋଟିଏ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ କରାଯାଇକି ସକ୍ସେସଫୁଲ୍ କୁହାଯିବ କି? ଟ୍ରାଏଲ୍ 4-5 ଥର ନିଆଯିବ, ତାପରେ ଯାଇକି କ'ଣ ହୁଏ ନା ଗୋଟେ ଆଉଟପୁଟ୍ ବାହାରିବ, ଗୋଟେ ମୋବାଇଲ୍ ତିଆରି ହେଉଛି। ଦେଖିବେ ଆପଣ ଆଜି ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ସର୍ଚ୍ଚ କରିବେ, କ'ଣ ଲେଖିବେ ନା ମାରିଦେବେ ରିଅଲମି ପ୍ରଡକ୍ସନ୍ ହାଉସ୍ ଟୁର୍ ବା ରିଅଲମି କମ୍ପାନୀ ଟୁର୍। ସବୁ ୟୁଟ୍ୟୁବର ମାନେ ଯାଉଛନ୍ତି ରିଅଲମି କମ୍ପାନୀରେ, କେମିତି କ'ଣ କ'ଣ ହେଉଛି ନା 11 Pro Plus ତିଆରି ହୋଇଛି, ତା ଉପରେ ଦେଖାଉଛନ୍ତି, ସେ କଚାଡ଼ୁଥିବେ, ଭାଙ୍ଗୁଥିବେ, ପିଟୁଥିବେ, ସେଭଳିଆ ଟେଷ୍ଟିଂ ବହୁତ ଥର କଲା ପରେ ଯାଇକି ଆପଣ ସଫଳ ହେବେ। ସେମିତି ରବର୍ଟ ହୁକ୍ କେତେଟା ଅବଜରଭେସନ୍ କରିଛନ୍ତି, 60ଟା ଅବଜରଭେସନ୍ କଲା ପରେ ଯାଇକି ଗୋଟିଏ ଫାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗସ୍ ପାଇଲେ, ଗୋଟିଏ ରେଜଲ୍ଟରେ ପାଇଲେ କି ହଁ ଏଇଟା କୋଷ ବିଷୟରେ ସବୁ କଥା ଠିକ୍। ଆଉ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ଅବଜରଭେସନ୍ଟାକୁ କେଉଁ ବହିରେ ପ୍ରକାଶ କଲେ, କେଉଁ ଗୋଟିଏ ମାନେ ମାନେ ପବ୍ଲିକେସନ୍ ଗୋଟେ ପୁସ୍ତକରେ ଲେଖିଲେ, ସେ ହେଉଛି ମାଇକ୍ରୋଗ୍ରାଫିଆ। ମନେ ରଖି ପକାଇବେ, ପରୀକ୍ଷାରେ ପଡ଼ିଥିବ ମାଇକ୍ରୋଗ୍ରାଫିଆ ପୁସ୍ତକକୁ କିଏ ଲେଖିଛନ୍ତି, ରବର୍ଟ ହୁକ୍ ଲେଖିଛନ୍ତି। କାହା ବିଷୟରେ ବହିଟା, କେଉଁ ଉପରେ ବେଷ୍ଟ ମାନେ କେଉଁ ଉପରେ ଆଧାରିତ ନା ସେଲ୍ ଉପରେ ଆଧାରିତ, କିଏ ଆକୁ କରିଛନ୍ତି ନା ରବର୍ଟ ହୁକ୍, କେତେଟା ଅବଜରଭେସନ୍ ପଚାରିଥିବ, ସେଇ ମାଇକ୍ରୋଗ୍ରାଫିଆ ବୁକ୍ରେ କେତେଟା ଅବଜରଭେସନ୍ ଥିଲା ନା 60ଟା ଅବଜରଭେସନ୍ ସେଥିରେ ମେନସନ୍ଡ ଅଛି। ଅଥର ବାଇ ଅଥର ଚେଞ୍ଜ ହେଉଛି, କିନ୍ତୁ ଆପ୍ରୋକ୍ସିମେଟ୍ 60 ଅବଜରଭେସନ୍ କରିଥିଲେ। ଯେତେବେଳେ କ'ଣ ହେଇଛି ନା ରବର୍ଟ ହୁକ୍ ମରିଗଲେ, ରବର୍ଟ ହୁକ୍ ଯେତେବେଳେ ମରିଗଲେ 1665 ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟ କଥା, ଆଫ୍ଟର ରବର୍ଟ ହୁକ୍ ଡେଥ୍ ଏ ବି ଲୁଇନହକ୍, ତାଙ୍କୁ କୁହନ୍ତି ଆଣ୍ଟୋନି ଭାନ୍ ଲୁଇନହକ୍, ଲୁଇନହକ୍ଙ୍କ ନାଁ ଜାଣିଥିବେ ଯିଏକି କମ୍ପାଉଣ୍ଡ ମାଇକ୍ରୋସ୍କୋପ୍ ଡିସ୍କଭର କରିଛନ୍ତି। ତା ସହିତ ଆପଣ ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆର ଡିସ୍କଭର ବୋଲି ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ରବର୍ଟ ହୁକ୍ ଲୁଇନହକ୍ଙ୍କୁ। ସେଇ ଯେତେବେଳେ ହୁକ୍ ମରିଗଲେ, ଜଣେ ମରିଗଲା ବୋଲି କ'ଣ ତା'ର ମାନେ ସିଏ ଯେଉଁ ଜିନିଷ ଖୋଜିକି ବାହାର କରିଛି ଏଇଠି ଏଣ୍ଡ ହୋଇଯିବ କି? ସାଇନ୍ସ ଗୋଟିଏ ଭାଷ୍ଟ ଜିନିଷ, ତାକୁ ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ ନା ଗୋଟିଏ କମ୍ପାନୀ ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲେ, ଆପଣ ମରିଗଲେ ବେଳକୁ ସେ କମ୍ପାନୀ ବୁଡ଼ିଯିବ କି? ଆପଣଙ୍କ ପର ପିଢ଼ି କିଏ ତାକୁ ଆଗେଇକି ନେବେ କି ନାହିଁ? ଆପଣଙ୍କର ପାର୍ଟନର କି ଆଉ ଜଣେ କିଏ ଆପଣଙ୍କ ଭଳିଆ ଲୋକ ତାକୁ ଆଗେଇକି ନେବ କି ନାହିଁ? ସେମିତି ରବର୍ଟ ହୁକ୍ଙ୍କର ଯେଉଁ ଅବଜରଭେସନ୍କୁ ଆଗକୁ ନେଇଗଲେ କିଏ ନା ଏ ବି ଲୁଇନହକ୍। ସେ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ କଲେ କାହା ଉପରେ, ଟଙ୍ଗ୍ ଅଫ୍ ଆନ୍ ଅକ୍ସ, ଗୋଟିଏ ଅକ୍ସର ଟଙ୍ଗ୍କୁ, ଜିଭକୁ ନେଇକି ଗୋଟେ ବଳଦର ଜିଭ ଉପରେ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ କଲେ। ସେ ଯେଉଁ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ କଲେ ତା'ର ନାଁ କ'ଣ ନା ପେପର୍ ୱାଟର୍। ପରୀକ୍ଷାରେ ପଡ଼ିଥିବ ପେପର୍ ୱାଟର୍ ବା ପିପର୍ ୱାଟର୍ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟଟା କିଏ କରିଛନ୍ତି? ଏ ବି ଲୁଇନହକ୍ କରିଛନ୍ତି। କା ଉପରେ ନା ଟଙ୍ଗ୍ ଅଫ୍ ଅକ୍ସ ଉପରେ କରିଛନ୍ତି, କେତେ ମସିହାରେ? 1676। ସେଉଠୁ ସିଏ କ'ଣ କଲେ ନା ଲିଭିଂ ସେଲ୍ ଡିସ୍କଭର କଲେ। ତାହେଲେ ଫାଷ୍ଟ ଡେଡ୍ ସେଲ୍ ଡିସ୍କଭର କରିଥିଲେ ରବର୍ଟ ହୁକ୍, ଫାଷ୍ଟ ଲିଭିଂ ସେଲ୍, ଜୀବନ୍ତ କୋଷ ଗୋଟିଏ ଅଛି ବୋଲି କିଏ ଡିସ୍କଭର କଲେ ନା ଏ ଭି ଲୁଇନହକ୍। କେଉଁଠି ନା ହ୍ୟୁମାନ୍ ସ୍ପର୍ମ ସେଲ୍, ଆମର ଯେଉଁ ସବୁ ସ୍ପର୍ମ ସେଲ୍ ଅଛି ପୁଅମାନଙ୍କର, ସେଇ ସ୍ପର୍ମ ସେଲ୍କୁ ଡିସ୍କଭର ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ କରିଥିଲେ କିଏ? ସେ ନା ଏ ଭି ଲୁଇନହକ୍ କରିଛନ୍ତି। ପରୀକ୍ଷାରେ ପଚାରିପାରେ ହୁ ଡିସ୍କଭର୍ ସ୍ପର୍ମ ସେଲ୍ ଫର୍ ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍, ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଏ ଭି ଲୁଇନହକ୍। ତାହେଲେ ଏମିତି ପଚାରିପାରେ ହୁ ଡିସ୍କଭର୍ ଲିଭିଂ ସେଲ୍ ଫର୍ ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍, ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଏ ବି ଲୁଇନହକ୍, ସରିଗଲା କଥା। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଯଦି କ'ଣ କରିବା ନା ଏ କୋଷକୁ ଦେଖିବା, କୋଷ କ'ଣ ଗୋଟିଏ ଛୋଟ ଜିନିଷ କି? କୋଷ ଭିତରେ ବି ଅନେକ ଜିନିଷ ସବୁ ଭରିକି ରହିଥିବ। ସେ କୋଷର ଯଦି ଆମେ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍, ତା'ର ଗଠନକୁ ଦେଖିବା, ତା'ର କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଦେଖିବା, ଇଏ ସବୁ ବିଷୟରେ ଯଦି ପାଠ ପଢ଼ିବାକୁ, କୁହନ୍ତି ସେଲ୍ ବାୟୋଲୋଜି ବା ସାଇଟୋଲୋଜି ବୋଲି କୁହନ୍ତି। ଷ୍ଟଡି ଅଫ୍ ସେଲ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ଆଜ୍ ସାଇଟୋଲୋଜି। ସାଇଟୋ ପ୍ଲସ୍ ଲୋଗୋସ୍ ମାନେ, ସାଇଟୋ ମାନେ ସେଲ୍, ପ୍ଲସ୍ ଲୋଗୋସ୍ ମାନେ ଟୁ ଷ୍ଟଡି। ସେଲ୍ ବିଷୟରେ ପାଠ ପଢ଼ିବାକୁ ସାଇଟୋଲୋଜି ବୋଲି କୁହନ୍ତି। ସର୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଢ଼ିପାରେ ଦ ଷ୍ଟଡି ଅଫ୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ଆଣ୍ଡ ଫଙ୍କସନ୍ ଅଫ୍ ସେଲ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ଆଜ୍ ସାଇଟୋଲୋଜି। ବା ଏମିତି ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିବ, ଦ ବ୍ରାଞ୍ଚ ଅଫ୍ ବାୟୋଲୋଜି ହୁଇଚ୍ ଡିଲ୍ସ ୱିଥ୍ ଦ ଷ୍ଟଡି ଆଣ୍ଡ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ଫଙ୍କସନ୍ ଅଫ୍ ସେଲ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ଆଜ୍ ସେଲ୍ ବାୟୋଲୋଜି। ବ୍ରାଞ୍ଚ ପଚାରିଲେ ମାନେ ବିଜ୍ଞାନର କେଉଁ ବ୍ରାଞ୍ଚରେ ଆମେ ସେଲ୍ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା, ସେ ହେଉଛି ସେଲ୍ ବାୟୋଲୋଜି। ବା କେଉଁ ପାଠରେ ଆମେ ସେଲ୍ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା, ସେ ହେଉଛି ସାଇଟୋଲୋଜି। ଆପଣ ବିଭିନ୍ନ ଲୋଜି ଦେଖିଥିବେ, କାର୍ଡିଓଲୋଜି ଷ୍ଟଡି ଅଫ୍ ହାର୍ଟ, ଡର୍ମାଟୋଲୋଜି ଷ୍ଟଡି ଅଫ୍ ସ୍କିନ୍, ବ୍ରାୟୋଲୋଜି ଷ୍ଟଡି ଅଫ୍ ବ୍ରାୟୋଫାଇଟା, ଅସଂଖ୍ୟ ଲାଇନ୍ ଲାଗିଛି ଜୁଲୋଜି ବଟାନୀରେ କି ନାହିଁ ବାୟୋଲୋଜିରେ। ସେମିତି ଆପଣଙ୍କୁ ମନେ ରଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଆମେ ଯେଉଁ କୋଷ ବିଷୟରେ ପାଠ ପଢ଼ିବା ସିଏ କେଉଁ ମାନେ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଅଣ୍ଡର୍ରେ ଆସୁଛି, ସେଲ୍ ବାୟୋଲୋଜି ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଅଣ୍ଡର୍ରେ ଆସୁଛି, ବା କେଉଁ ପାଠଟା ସିଏ କେଉଁ ଷ୍ଟଡି କରାଯାଉଛି ନା ସାଇଟୋଲୋଜି ଷ୍ଟଡିରେ ଆସୁଛି। ସେଥିପାଇଁ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ଦ ଲେଗାସି, ଲେଗାସି ମାନେ ଲେଜେଣ୍ଡ, ଯେଉଁମାନେ କ'ଣ କରିଛନ୍ତି ବହୁତ କିଛି ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ କରିକି ଆମକୁ ଶିଖାଇଛନ୍ତି କିଛି, ମାନେ ଦ ଲେଗାସି ଓ ଫାଉଣ୍ଡିଂ ଫାଦର୍ ଅଫ୍ ମଡର୍ନ ସେଲ୍ ବାୟୋଲୋଜି।
आमर जो आधुनिक सेल बायोलोजी कोष माने विषय पाठ पढ़ाटा से फादर किए ना जॉर्ज इमिली पैलेड यहाँ सब बेले सर्ट क्वेश्चन पढ़े। फादर ऑफ साइटोलॉजी से होंगे रॉबर्ट हुक हम। फादर ऑफ मॉडर्न सेल बायोलॉजी से होंगे जॉर्ज इमिली पैलेड। जदि पचरा जा रॉबर्ट हुक कौन ना सेल डिस्कवर, जॉर्ज इमिली पैलेड किए ना सी हूँ सेल बायोलॉजी फादर। आप दुई तीन टा सर्ट क्वेश्चन ये मन रखिए। फास्ट आम सेल थ्योरी ऊपर आम जाने सेलटा हूँ कौन ना गोटे जीव शरीर सबुठ छोट एकक कोष गुड़ी को नहीं कि जीवर शरीर गढ़ाई से कोष उपर कि थ्योरी अच्छे। थ्योरी मान कि सिद्धांत कौन है ना दिखाई किए दे क्रेडिट फॉर डेवलपिंग सेल थ्योरी वाज गिवन बाय थियोडोर सिल्डेन, थियोडोर सिल्डेन एंड स्वान। ताले दुई जन वैज्ञानिक कौन कले ना कोष को लेकिन आहरी एक्सपेरिमेंट करें से केमी गढ़ाई क्या क्या पाखे अच्छी माने तार सबकि डिटेल आनालीसीस् कर गोटे थिरी देखिले माने गोटे फाइंडिंग्स रिजल्ट सिद्धांत मान शेष देखिए से कोर्टे फाइनाल हुए कि ना कोर्ट सबू साक्षी प्रमाण को भित्ति करी सिद्धांत उपनीत होगा। सिद्धांत मान रिजल्ट माने फाइनाल रे कौन पहुँचला सेमती से कोष विषय पढ़िले पचासटा शहेटा ऑब्जर्वेशन कर पकड़े तापर गोटे थ्योरी लिखिले। कौ दुई जन साइंटिस्ट साइंटिस्ट को नेम इंपोर्टेंट मन रखिए बायोलोजी किए से ना थियोडोर सिल्डेन आउ स्वान। थियोडोर सिल्डेन हूँ जर्मन बोटालिस्ट से हूँ जर्मन देशर उद्भिद विज्ञानी ये हूँ जर्मन फिजिओलोजिस्ट। दुईज दुईज क्वालिफिकेशन मन रखिदेवे सिल्डेन हूँ बोटानिस्ट स्वान हूँ फिजिओलोजिस्ट से ग्रेम स्वान नुहे कि इंग्लैंड मन रखिए मैथियास स्वान से होंगे जर्मन फिजिओलोजिस्ट। के मसीह 1839 मसीह सेल थ्योरी को डिस्कवर करी सर्ट क्वेश्चन सब बेले पड़े। सेल थ्योरी वाज डिस्कवर्ड बाय हुम किए किए करी ना थियोडोर सिल्डेन आउ मैथियास स्वान के मसीह 1839 मसीह से सेल थ्योरी रे जहाँ जहाँ सी वर्णना करे एक्सप्लेन करके सपोर्ट कले किए आउ टे सपोर्ट दे रुडोल्फ भिर्चो भिर्चो सपोर्ट देले से वर्तमान जो आम पाठ पढ़ुं सी हूँ मॉडिफाइड सेल थ्योरी माने सेल थ्योरी रो मॉडिफाइड वर्जन आउ किसी नुआ जिनस जोड़ाई आम को उपस्थापना कराई से मॉडर्न सेल थ्योरी को कौन कह सेल प्रिंसिपल कहुए बा सेल डॉक्टरिन बोली कहुच परीक्षा एमती पढ़ी पारे बा मॉडर्न सेल थ्योरी को आम कौन अन्य ना कौन जापर से हूँ सेल रो प्रिंसिपल बा सेल डॉक्टरिन माने सेल कहा कहा ऊपर आधारित तो, आम सेल विषय में किसी आइडिया लगे बा। सेल थ्योरी माने आपण कौन है ना आपण बुलाक गले गोटे जगह को से जगार आपड़ होटेल खाइबाक गले तांकर किसी रूल रेगुलेशन गोटे मरा है कि नहीं आपड़ एंट्री कलापर आपण भितर को ये जिनस नहीं पारे ना या करे ना मेनू दिया करेंगे सबूर किसी प्रिंसिपल थाए कि नहीं सेमती सेल रो किसी प्रिंसिपल अच्छी माने सेल यही सब जिनस को फॉलो करे तार गठनटा यहाँ तार कार्यटा यहाँ ये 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 लोक पाखे अच्छी से आम पढ़ा। फास्ट सेल थ्योरी कौन कहला ना ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स आर मेड अप ऑफ सेल आम ये कन्फर्म है कि जो मैंने जीवंत ऑर्गेनिज्म माने जो मैंने बची से पाखरे ही केवल सेल अच्छी आउ लिविंग ऑर्गेनिज्म माने ही सेल को लेकिन यानी आम आगुरी भी जानते समस्ते पढ़ी। सेल इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म आम जाने पढ़ले कोष हूँ जीव शरीर गाठनिक ओ क्रियात्मक एकक कार्य करिवार एकक सेटा भी कन्फर्म हैला। ऑल सेल्स आर अराइज फ्रॉम प्री एक्जिस्टिंग सेल यही लाइन टाक बुझे यार गोटे टर्म हूँ ओमनिस सेलुला इ सेलुला यही कथाटा को आकचुअली भिर्चो कही कि ओमनिस सेलुला इ सेलुला ता अर्थ कौन सबु कोष गुड़िक तार पूर्व कोषर सृष्टि ताहले गोटे कोष थिला सेई कोषर डिविजन घटिकी आउ गोटे कोष सृष्टि सब ये हूँ तार पूर्व कोष बा तार मदर सेल जो कोष तैयारी हैला से हूँ अपत्य कोष बा डॉटर सेल जो डॉटर सेल गुड़ा नुआ नुआ कोष गुड़ा तैयारी होचन से को कोषर तैयारी हेबे ना पूर्व जो कोष अछि सेथिरु तैयारी हेबे आमे एमिति उदाहरण नौचंती आपणक पाखरे कौन थिला ना आपणक पाखरे गोटे कुकुर रखिले
से कुकुर आउ गोटे छुआ जन्म कला आउ गोटे कुकुर सृष्टि है कि नहीं जो नुआ कुकुर सृष्टि है सी कौटू सृष्टि पूर्वर थी कुकुर पाखु सृष्टि है कि नहीं सेमती सबू जिनस गोटे गोटे पूर्व जिनस ही सृष्टि होता है सेमती कोष भी सामान प्रकार कोष तार पूर्व कोषर विभाजन घटिकी डिजन घटिकी नुआ कोष सब सृष्टि कै यटा भी गोटे कौन ना सेल थीओरी अंश केमिकल कंपोजिशन एंड मेटाबॉलिज्म ऑफ ऑल सेल्स आर सिमिलर माने सबु कोषर गठन समान तार कार्यक्रम सबकि सामान हो माने सबु कोषर देखा सामान गठन भी तार सामान आर जो जो काम हो माने समान देखा सामान हो पारे न हो पारे किंतु तार कंपोजिशन माने से जो जो जिनस जो जो सब ऑर्गेनेल ता भितर थिबे समस्त कोषर सामान थी जदि गोटे कोषर माइटोकॉन्ड्रिया अच्छी माने आ गोटे कोषर माइटोकॉन्ड्रिया थी तार कंपोजिशन पूरा सामान रहिबो आउ तार जो सब तार भितर जो बायोलॉजिकल एक्टिविटी होची सब कोषर सामान हेथाय नेक्स्ट को जीवा द फंक्शन ऑफ एन ऑर्गेनिज्म एज होल इज द आउटकम ऑफ द एक्टिविटीज एंड इंटरेक्शन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट सेल माने गोटे जीव जो काम करुची सी सब सेल रो कार्यक्रम हवा फल ही माने सेल भितर जो कार्य सब हो एनर्जी बाहर से द्वारा गोटे जीव तार ठीक से काम माने कोष भितर जो कार्यक्रम जो एक्टिविटी हो रिजल्ट द्वारा आमे माने ठीक से काम करूँ ईच सेल कंटेन्स जेनेटिकली ए सेंट्रल प्लेस्ड न्यूक्लियस एंड मेनी सेल ऑर्गेनेल माने गोटे कोषर मझीरे न्यष्टि न्यूक्लियस थाए आउ ता चारिपटे अनेक अंकिया गुड़ी अच्छा आम जानते विषय आग को पढ़ा सेल इज द स्टोर हाउस ऑफ जेनेटिक इनफर्मेशन जेनेटिक शब्दटा आसी जीन रु माने आमर जो पिता माता जो गुण से सब बहन करके रखी किए ना कोष धरिकी रखी एंड वेहिकल ऑफ इट्स एक्सप्रेशन माने जेनेटिक एक्सप्रेशन माने पिता माता गुणटा गोटे माँ ठारु गोटे बापा ठारु तार पिला छुआ पाख को जाऊँगी कहा द्वारा ना जीन द्वारा जाऊँगी ए जिनसटा कहा भितर पशिक जाऊँगी ना कोष भितर जीनटा पिता माता ठारु जाएंगे संतान मान पाखे पहुँचुची से सेल इज द स्टोर हाउस ऑफ जेनेटिक इनफर्मेशन को सेल ता भितर धरिकी रखुची आउ बहन करुची पिता छाड़ू क्या पाखे ना संतान मान पाखे एनर्जी फ्लो अकर्स विदिन सेल आम जानते कोष भितर एनर्जी सृष्टि होनर्जी प्रडक्शन होस्पिरेसन पढ़ा से प्रक्रिया भी हो लाइफ पासेस वन जेनेसन टू अनर जेनेसन इन द फर्म अफ सेल माने गोटे पीढ़ी रू अन्य पीढ़ी को कोष मध्यम ही जीवनटा जाऊँ लाइफ माने सेल्स आर टोटी पोटेंट माने कौन निज पाखरे प्रत्येक कोषर गोटे आबिलिटी अच्छी कि सी निज भाया आउ गोटे कोष को सृष्टि करिपे द आबिलिटी ऑफ सेल्फ डुप्लिकेटिंग प्रोसेस माने निज को डुप्लिकेट कॉपी गोटे तैयारी करिवार प्रक्रियाटा को एग्जैक्ट समान कॉपी गोटे तैयारी करिवार प्रक्रिया को कोंती टोटी पोटेंसी रा एबिलिटी टा सेल मानन पाखरे अछि माने जदि गोटे कोष थिबो से निज भले आ गोटे कोष सृष्टि करि परिबो सेटा सेल पाखरे अछि एटा किए कहाउ छि ना सेल थ्योरी रो गोटे अंश ए सेल कैन सर्वाइव इंडिविजुअली माने सेलटा एकुटिया बंची पारिबो किंतु ता भितर जो सब ऑर्गेनेल अछंती से माने एकुटिया बंची पारिबे नै आपण जदि माइटोकॉन्ड्रिया को बाहर करिके आनी कि बाहर छाड़ी देबे से बंची पारिबो नै किंतु गोटे सेल को एका छाड़ी देबे से एकुटिया कोष गोटे ऑर्गेनिज्म भितर बंची पारिबो सेटा से कहउछंती ग्रोथ ऑफ एन इंडिविजुअल डिपेंड्स ऑन द मल्टीप्लिकेशन ऑफ सेल माने सेल रा मल्टीप्लिकेशन बा डिविजन है कि गोटे ऑर्गेनिज्मटा छोटरु बड़ होउची माने गोटे कोष थिला भांगी कि दुईटा हला दुईटा चारिटा है चारटू आठटा एमती बढ़ी चलो कि ना केमी उदाहरण नहीं कि बुझे मन करूँ आपण कौन अच्छी ना गोटे छोट बेलून टी अच्छे आपण से बेलून भितर गोटे कौन कले ना इटा रखिले आपण दुईटा इटा रखिए तीन टा इटा रखिए चारिटा इटा रखिए देखिए ये जो बेलून थी से फुलिकी एड़ बड़ सारी थी ताने कोषर संख्या बढ़िले ये जिनसर आकार बढ़ुच कि ना आम शरीर में गोटे कोष थी जी पचासटा कोष होमर मानने आम शरीर आकार वृद्धि हे कि ना ऑटोमेटिक हेबो ताले जो मल्टीप्लिकेशन हो सेल मानक जो गुण तार सब डिविजन घटिक तार संख्या बढ़ुची ता फल आम शरीर भी कौन हो आकार बढ़ी चलुची ये हूँ सेल थ्योरी किसी कौन ना तथ्य
सेल थ्योरी रे एक्सेप्शन माने सेल थ्योरी कहा को फॉलो करू नाही। वायरसेस आर नॉट सेलुलर, वायरस माने सेल सेल तक शरीर रे नथाए, जहाँ पाखरे सेल नाही ता ऊपर सेल थ्योरी एप्लीकेबल हेबो केमिति। सेति पई दे आर ए सेलुलर बा आ सेलुलर लाइफ फॉर्म, भाइरस मानक पाखरे सेल नाही बोली तांको उपरे जो सिल्डेन आउ स्वान 1839 मसिया रे सेल थ्योरी देइचंती आउ मॉडर्न जो हमर सेल प्रिंसिपल आसीचि से सब भाइरस उपरे एप्लीकेबल नुहे। भाइरस जहाक भूताणु बोली कहंती। बैक्टीरिया आर विदाउट टू न्यूक्लियस, आमे पढिले कि नै सेल थ्योरी रे कोष भितर न्यूक्लियस गोटिए रहितिबो ता चारिपटे सेल ऑर्गेनेल माने घुरी बुलु थिबे किंतु बैक्टीरिया रे गोटे न्यूक्लियस ही नाही, ताले सेल थ्योरी बैक्टीरिया उपर केमिति अप्लाई हबो हेही परिबो नाही। सम ऑर्गेनिज्म डू नॉट हैव सेल, सेमानक पाखरे किछि किछि ऑर्गेनिज्म पाखरे सेल नाही केवल न्यूक्लियस गुडा अछंती। जदी सेल नाही न्यूक्लियस आसीबो भी कोठु न्यष्टि आसीबो भी कोठु, अधिक न्यूक्लियस थिबा कंडीशन को सिनोसाइटिक बोली कहंती। आमे न्यूक्लियस पढिला बळे पढिबा व्यस्त होबार नाही, ताले सेल थ्योरी कहा ऊपर एप्लीकेबल नुह, बैक्टीरिया ऊपर किछि किछि एप्लीकेबल नुह, वायरस ऊपर एप्लीकेबल नुह, जो मानक शरीर सेल रे तयारी हे नै सेमानक ऊपर एप्लीकेबल नुह। एबे आमे देखिबा कोष विषय टिके आइडिया पाइले, कोष कोन ना कोष जीव शरीर रो गाठनिक एकक, ए कोष भितरे कोन कोन अछि, को ऑर्गेनिज्म पाखरे केतेटा कोष अछि, का शरीर केमिति गढ़ा हेछि जानिबा। ऑन द बेसिस ऑफ सेल नंबर, सेल रा संख्या को आप में देखिबा ताहले ऑर्गेनिज्म इज ऑफ टू टाइप, गोटे यूनिसेलुलर गोटे होचंती मल्टीसेलुलर। यूनि माने सिंगल सेल, जेउ जीव मानक शरीर रे यदि हम ता शरीर को भांगी की देखिबा ता शरीर भीतर केवल गोटे मात्र कोष थिबो, तार शरीर गोटे कोष को नेके तयारी हेतिबो ताको आमे कहिबा यूनिसेलुलर, मेड अप ऑफ वन सेल, से जीव मानक शरीर गोटे कोष रे गड़ा। एग्जांपल किए कि से भलिया जीव किए जहार शरीर भितर गोटे कोष केवल थाए, से होची एमीबा, पारामेसियम, यूग्लिना, क्लामाइडोमोनास, गोटे गोटे साकारोमाइसिस अछंती, एमिति सब कोन अछंती ना जीव जो मानक शरीर गोटे कोष रे गड़ा। जेतबेले कोन हेबो ना आमीबा कथा उठिबो, आमीबा कथा उठिला माने आपण रोजेन हॉप को मन पकेबे जे कि आमीबा शब्दटा को डिस्कवर करथिले, प्रथम थर पय से व्यवहार करथिले। रोजेन हॉप यूज द टर्म आमीबा फॉर द फर्स्ट टाइम। नेक्स्ट को जीबा, देखंतु जणक शरीर गोटिए कोषरे गढ़ा, ताहाले सबु काम किए करूथिबो ना ऑटोमेटिक सबु काम गोटिए कोष करूथिबो कि नाही। आउरी सिंपल एग्जांपल नबा, मने करो गोटिए स्कूल रे गोटिए टीचर अछंती, ताले सीए भी साइंस टीचर, सीए भी मैथ टीचर, सीए भी आर्ट्स टीचर, सीए भी संस्कृत टीचर, सीए भी एचएम, सीए भी क्लर्क, सब सीए कि नहीं। जदि जणे लोक अछि माने सब काम से ही करथिबो, सेमि जदि ता शरीर रे गोटिए कोष अछि ताले सब काम किए करिवो, से गोटिए कोष करिवो कि नहीं, ऑटोमेटिक कथा। ताले जो मानक शरीर रे गोटिए कोष थाए, सेल भितर जो काम हबो तांको बॉडी रे जो काम हबो से ही गोटिए सेल रे हे थाए। ताले परीक्षा रे पढ़ी पारिवो द माने कौन पड़ ना जो कोष शरीर जो मानक शरीर गोटे कोष से गढ़ा तक शरीर सबु कम केतटा कोष से हुए गोटे कोष से बहुत गुड़ा कोष से कोष बाहर हुए ये सब पड़ी आपण मारदेवे कौन ऑल द फंक्शन अकर्स विदिन वन सेल इन पर्टिकुलरली यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म मानक पाखरे सबु कम ता शरीर जिते कम हो सबू गोटे कोष करुच्ची। एबे आसिला मल्टीसेलुलर माने तार नंबर को देखा जहाँ शरीर में गोटे नंबर एक नंबर एक संख्यार सेलटा अच्छे से यूनिसेलुलर, जहाँ शरीर भितर एक रु अधिक कोष सब अच्छा आम कह मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म। सेल रु जापर थे सेल मान कोष, मल्टी मान बहुत बहुत गुड़ा जो कोष अच्छा जहाँ शरीर बहुत गुड़ा कोष को लेकिन तैयारी से होंगे मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म। एग्जांपल किए किए खोद आम निजे ह्यूमन डॉग स्नेक सब किसी आउ जदि आंक शरीर रे अलग अलग सब कोष अच्छा तेल काम गुड़ा अलग अलग कोष अलग अलग काम थी कि नहीं। जो स्कूल रे साइंस टीचर अलग अच्छा मैथ टीचर अलग अच्छा आर्ट्स टीचर अलग अच्छा संस्कृत भी अलग एचएम भी अलग तेल सब कम कौन जड़े कर कि साइंस टीचर साइंस पढ़ेब मैथ टीचर मैथ पढ़ेब एचएम एचएम को कम करेंगे क्लर्क क्लर्क काम करेंगे कि नहीं। ताले अलग अलग कोष थे अलग अलग कोष अलग अलग काम सेमती मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म मानक डिफरेंट सेल परफॉर्म डिफरेंट फंक्शन
अलग अलग कोष अलग अलग कम करेंगे कहीं समस्त समस्ती कम डिस्ट्रब्यूसन कराई समस्ती समस्ती कम को बांटि दिखाई कि ना साइंस एग्जाम करें साइंस सारे खाता देखिए कहीं एच एम एस खाता देखा जी कहीं प्रत्येक कोष अच्छा न था कि पाखे कोष सफिसीयंट परिमाण में अच्छी से तार कोष बांटि दे थो सब सब कम जगह जा भाग्य जो कम पड़े से सही कमटा करा एवं यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर पढ़िले जेहेतु जीव होचन दुई प्रकार गोटे हूँ प्लांट गोटे हूँ एनिमल ताले जीवों पाखे भी किसी कोष थी एनिमल पाखे भी कोष थी कि नहीं प्लांट पाखे किसी कोष अच्छी कहते प्लांट सेल एनिमल पाखे जो कोष थी सी हूँ एनिमल सेल आम जदि गोटे प्लांट सेल को देखा से को भाया देखा यही भाया देखा यार स्ट्रक्चर को देखिए चारिकणिया भाया देखा कि ना माने प्लांट को शरीर उद्भिद मान शरीर जो कोषरे गढ़ा से कोष को जब आप बाहर आणिक माइक्रोस्कोप पकईक देखिए से देखा को भाया ना गोटे आयत क्षेत्र रेक्टांगुलर भाया देखा ये कोष भितर सब विभिन्न ऑर्गेनेल माने देखुं कि नहीं गोटे गोटे ऑर्गेनेल न्यूक्लियस माइटोकॉन्ड्रिया राइबोसोम साइटोप्लाज्म गॉल्जी बॉडी वैक्यूल लाइसोसोम क्लोरोप्लास्ट एमती अच्छे कि नहीं ताहले गोटे कोष थिबो कोष भितर विभिन्न अंगिका गुड़िक भरिकी रही थे आम कोष कौन पढ़ी ताले कोष क्या नहीं कोष विभिन्न अंगिका मानक नहीं कौन अच्छी ना बहुत गुड़ा अंगिका ये कोष भितर भरिकी रही से विभिन्न अंगिका बा ऑर्गेनेल विषय गोटे गोटे पढ़ा दे कौन ना क्या क्या नहीं कि ये फोटो को देखिकी चिन्हे कौ ऑर्गेनेलटा कौन मझीरे एमती कौन अच्छी ना न्यूक्लियस अच्छी ना आम पढ़ले सेल थ्योरी रे प्रत्येक कोषर केन्द्र बा मझिया मझी सेंटर रे गोटे न्यूक्लियस थाए आप जाने ये सब पढ़ी आम प्रत्येक जो ऑर्गेनिज्म प्रत्येक जो ऑर्गेनेल सब अच्छा विषय डिटेली पढ़ी पढ़ी जावा फास्ट जेहेतु आमर एटा इंट्रोडक्शन क्लास आम कौन कले ना खाली आइडिया टिके टिके नौचंती बुझी बुझी चलिए प्रत्येक ऑर्गेनिज्म प्रत्येक सेलर ऑर्गेनेल कर गोटे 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 सेपरेट वीडियो आसीबो डिटेली प्लांट सेल इज रेक्टांगुलर इन शेप एंड एनिमल सेल इज सर्कुलर माने उद्भिद कोषटा देखिया को आयत क्षेत्र भलिया रेक्टांगल भलिया आयत क्षेत्र भलिया किंतु एनिमल सेलटा देखिया को गोल बा सर्कुलर बा ओवल सेमिति एनिमल सेल भीतर डिफरेंट ऑर्गेनिज्म सब ऑर्गेनेल सब अछंती कि नाही सेमिति कोष भितर जमी प्लांट सेल भितर सब ऑर्गेनेल अच्छा कोष अंगिका अच्छा सेमती एनिमल बा प्राणी कोष भितर भी सेमती अंगिका गुड़िक भरी रही गोटे गोटे ऑर्गेनेल विषय पढ़ा इनसाइड ईच सेल वेरियस टाइप ऑफ सेल ऑर्गेनेल्स आर प्रेजेंट जहाँ डिटेल स्टडी आम आज करवा फास्ट गोटे विषय पढ़ा सेल वाल ताने सेल वाल कौटी थाए पर्टिकुलरली जो प्लांट सेल अच्छी प्लांट सेल रो बाहर पटे एमती गोटे घोड़ी भाया थी से घोड़ीटा को कौन कहती ना सेल वाल कोष भित्ति बोली कहती ये पर्टिकुलरली प्लांट सेल रे ही थाए अन्य कौन सी कोष मान पाखे एनिमल सेल रे न थाए केवल प्लांट सेल रे थाए यहाँ मैंने कौन पर थाए आपड़े स्कूल सब बही आनी कभर लगाते कि नहीं कौन पर लगाती गोटे सेफ्टी बहीटा न चिरी जाऊ शीघ्र नष्ट न हो बोले आम कभर ही दिखते कि नहीं से जो मलाट बा जो कभर पकाउं से कौन करे ना आम बही को सेफ्टी दिए कि नहीं सुरक्षा दिए कि नहीं सेमती प्लांट सेल को सुरक्षा बा सेफ्टी देवाई गोटे कभरिंग रखाही से कभरिंग ना हूँ सेल वाल मानने जदि आम गोटे प्लांट सेल बाहर पटु देखा कौन देखा ना बाहर पटु देखा कि तार चारिपटे गोटे सेल वाल रही जदि आप गोटे बहीटा को कभर पकईदे जी जन आप बही को देख बाहर पटर कौन देखिए आप कभर को देखिए कि नहीं सी कौन देखिपर कि बही भितर कौन अच्छी सामान भाव में जदि आम गोटे प्लांट सेल बाहर को लक्ष्य करवा कौ गोटे बाउंड्री कौ गोटे घोड़ी भाया ढांकी रखी थी जमीती आम कौन करा बर्षा पकईला रेनकोट पिंधि पकईले आमको जे देख बाहर पटर कौन देख रेनकोट को देख कि नहीं सेमती प्लांट सेल को घोड़े रखी सेल वाल से सेल वाल देखा एत पतला किंतु ताकू जदि आम कौन कर माइक्रोस्कोप पकेबा देखा कि ता भितर भी विभिन्न स्तर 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 सब थी देखु चित्र अच्छी यहाँ प्रथम स्तर कि ना जो प्लांट सेल जो डिफरेंट लेयर को लेकिन या स्तर गुड़ा भितर प्रथम स्तर हूँ
कौन ना मिडिल लामेला ता पर स्तर द्वितीय स्तर देखु ब्लू पर नाली कलर स्तर अच्छी कि नहीं से हूँ प्राइमेरी वाल नाली कलर स्तर परे तीन टा एम स्तर अच्छी कि नहीं कहते सेकेंडरी वाल से सेकेंडरी वाल तीन टा लेयर को लेकिन या गोटे एस वन गोटे एस टू आस थ्री एस थ्री टा हूँ सबा शेष कहते टर्सीयरी कौन कहते ना टर्सीयरी सेल वाल ताले सेल वाल क्या क्या तैयारी है फास्ट मिडिल लामेला तापर प्राइमेरी वाल तापर सेकेंडरी वाल सेकेंडरी वाल पुणी तीन टा लेयर को लेकिन या गोटे एस वन गोटे एस टू आउ एस थ्री सबुठारु शेष लेयरटा किए एस थ्री से कही कही कहते कि ये हूँ टर्सीयरी वाल बोली आम तार देखा स्ट्रक्चर को भितर जो फांका स्थान रही आम कौन कहते ल्यूमेन कहते सर्ट क्वेश्चन पड़ी पड़े कौन पड़ब ना सेल वाल कौ कंपोनेंट कौ कौ लेयर गुड़ाक नहीं कि मिडिल लामेला प्राइमेरी वाल सेकेंडरी वाल ल्यूमेन ऑल द अबव आप ऑल द अबव को मारे डिटेली पढ़ी पढ़ी चलिबा ता विषय लिखाही प्लांट सेल इज एक्सटर्नाली बाउंडेड बाय नॉन लिविंग थिक प्रोटेक्टिव कवरिंग कॉल्ड एज सेल वाल माने उद्भिद कोष बा प्लांट सेल रो बाहर पटरे गोटे नॉन लिविंग माने गोटे मृत नॉन लिविंग और थिक माने मोटा थिबो ये हूँ कवर प्रोटेक्शन देव प्रोटेक्शन देवाई गोटे कवरिंग अच्छी जार ना हूँ सेल वाल ये एनिमल सेल मानों पाखे न था लैक माने अभाव एनिमल सेल लैक्स सेल वाल माने एनिमल सेल मान बाहर को देखा जदि तर कोषटा को घोड़े कि सेल वाल रखी नथिबो सेल वाल वाज फास्ट ऑब्जर्व्ड बाय रॉबर्ट हुक जो रॉबर्ट हुक सेल डिस्कवर करते से सेल वाल को प्रथम देखी थे परीक्षा पढ़ी पारे सेल वाज वाज सेल वाल वाज फास्ट ऑब्जर्व्ड बाय व्हिच साइंटिस्ट ना रॉबर्ट हुक ये सेल वाल क्या नहीं कि सेल वाल इज मेड अप ऑफ सेलुलोज मुख्यतः सेलुलोज नामक एक शेतसार जातीय खाद्य को लेकिन या सेल वाल को जदि आम देखा भांगिकी से कौ प्रकार खाद्य थी ना सेलुलोज नामक एक रासायनिक पदार्थ बा शेतसार जातीय खाद्य थाए ये सेल वाल डिफरेंट पार्ट पढ़िले से लिखी द प्लांट सेल वाल इज मल्टीलेयर्ड एंड कनसीस्ट अफ थ्री सेक्शन तीन टा सेक्शन को लेकिन या गोटे हूँ आउटर मोस्ट लेयर आउ दिज लेयर्स आर आइडेंटिफाइड एज मिडिल लामेला आम जान लें प्रथम लेयर जो थी चित्र देख बुझुले सी हूँ मिडिल लामेला कि नहीं प्राइमेरी वाल सेकेंडरी वाल अच्छी आउ ऑल द प्लांट सेल हैव ए मिडिल लामेला एंड प्राइमेरी सेल वाल नॉट हैव ए सेकेंडरी सेल वाल माने सबू कोषक पाखरे जदि सेल वाल को देखा उद्भिद कोषर समस्त पाखरे मिडिल लामेला थिबो प्राइमेरी सेल वाल थिबो किंतु सेकेंडरी सेल वालटा रही थाई पारे न थाई पारे ताहले मन रखिबे प्लांट सेल कौ कौ लेयर को लेकिन या प्रथम स्तरटा मिडिल लामेला ता परटा प्राइमेरी सेल वाल ता परटा सेकेंडरी सेल वाल ए सेकेंडरी सेल वाल तीन टा लेयर अच्छी एस वन एस टू एस थ्री फास्ट टाइम मिडिल लामेला विषय पढ़ा मिडिल लामेला दिस इज द आउटर मोस्ट सेल लेयर आउटर मोस्ट सेल वाल लेयर कंटेन्स पॉलीसैकेराइड कॉल्ड एज पेक्टिन्स पेक्टिन एड इन द सेल एडहेसन बाय हेल्पिंग सेल वाल ऑफ द एडजेसेंट सेल टू बाइंड वन अनदर माने गोटे सेल आउ गोटे सेल जोड़ी होती केमी कौन यार भी बाहर मिडिल लामेला यार भी बाहर मिडिल लामेला थी कि ना दुई जन का मिडिल लामेला परस्पर सहित तो जोड़ा ही थे से कौन कहते ना पेक्टिन एड नामक एक अठाड़िया जिनस द्वारा से माने जोड़ी ही थांती स्पेशियली ये मिडिल लामेला रे कौ केमिकल थाए ना कैल्शियम पेक्नेट पेक्टेट आउ मैग्नीशियम पेक्टेट सर्ट क्वेश्चन पड़े परीक्षा पड़ी थी सेल वाल र आउटर लेयरटा को कौन कह जाए सेल वाल आउटर लेयर होची मिडिल लामेला माने सेल वाल को आम कौन कर पतला जिनसा बाहर करके आनवा ताकू नहीं कि माइक्रोस्कोप रे पके कि देखिबा कि देखिले जापर कि ता भीतर एमती दुई चारटा लेयर गुड़ा जोड़ी है कि अच्छा जना पड़ूना से लेयर भितर प्रथम लेयर हूँ मिडिल लामेला ए मिडिल लामेला क्या नहीं कि कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पेक्टेट को लेकिन या मिडिल लामेला तल को किए अच्छी
ना प्राइमरी सेल वाला लिखा है कि नहीं। दिस लेयर इज फॉर्म्ड बिलो मिडिल लैमेला, मिडिल लैमेलार तल को प्राइमरी सेल वाला अच्छा। द इट इज प्राइमेरली कंपोज्ड ऑफ सेलुलोज, से कि नहीं सेल वालटा सेलुलोज को लेकिन या आउ एथिरे किछि जिलाटिनस माने कौन जेली भलिया स्ट्रक्चर थाए ताकु मैट्रिक्स बोली कोंती। आपण मेनली मन रखिबे मिडिल लैमेलार तळ को जो लेयरटा अछि से होछि प्राइमरी सेल वाल, ये कहा को नै कि तयारी ना सेलुलोज को नै कि तयारी। नेक्स्ट को जिबा ये कौन करे ना फ्लेक्सिबिलिटी दिए, माने प्लांट सेलटा कौन हबो ना फ्लेक्सिबल हबो बोली काम होछि प्राइमरी सेल वाल रो। सेकेंडरी सेल वाल बिषयरे पढिबा, सेकेंडरी सेल वाल जेतेबले प्राइमरी सेल वाल कौन हुए तार डिविजन हुए ना तार ग्रोथ हुए ना से समय से कौन हम धीरे धीरे मोटा हवा को आरंभ कर किए कौन लिग्निन डिपोजिशन से आरंभ हुए। लिग्निन डिपोजिट सेटा सेकेंडरी वाल रे कन्वर्ट हो जाए। आउ जेहेतु लिग्निन अच्छी लिग्निन गोटे कौन ना ये हूँ आमको आम प्लांट सेल को गोटे शक्त कर स्ट्रंग स्ट्रेन्थ दब कि नहीं से रिजिड गोटे करदे मैंने शक्त कर पकेब से जो लिग्निन रोटे लेयार तागला से जगटा को कहते सेकेंडरी सेल वाल केत ना मैच्युरी समय हम सेल पूरा मैच्योर हो जाए आउ प्राइमरी सेल वालटा आउ ठीक से डिविजन करू नई समय रे सेकेंडरी सेल वालटा कौन हुए ना तैयारी हुए। ये सेकेंडरी सेल वाल रनिटा सब लेयार अच्छे कही एस वन एस टू एस थ्री एस थ्रीटा सब इनर मोस्ट ताकूपी कहीं कहीं टर्सीयरी सेल वाल बोली कहती। मोर आशा आपण आराम से बुझीपे केवल आम एमती कौन करवा ना पढ़ा सर्ट क्वेश्चन यही भिडियो आपंकर क्लीअर होट क्वेश्चन पचरा जा एस वन एस टू एस थ्री यनटा सब लेयार प्लांट सेल वाल कौ लेयारे अच्छी आम जानते सेकेंडरी वाल अच्छी कि नहीं ऑप्शन थी मिडिल लैमेला प्राइमरी सेल वाल सेकेंडरी सेल वाल आम जाना एस वन एस टू एस थ्री मान सेकेंडरी सेल वाल अच्छी कि नहीं बामती पड़ थ कौन पड़ थ ना मिडिल लैमेला क्या क्या नहीं जान लें कौन ना कैल्शियम मैग्नीशियम पेक्टेट एमती किसी सर्ट क्वेश्चन प्रत्येक चैप्टर सरलापुर डिस्कवर मैं डिस्कसन करदे आम एवं आसला प्लांट सेल रो फंक्शन से प्लांट सेल जो अच्छी सेल सेल वाल तार कामटा कौन डेफिनेट सेप टू ए प्लांट सेल ताल ये कौन कै ना गोटे प्लांट सेल को निर्दिष्ट आकृति दे था तार आकार केमी हे प्लांट सेल रिए निष्पत्ति निए ना सेल वाल निष्पत्ति दिए जेहेतु ये शक्त ये प्लांट सेल को रिजिडिटी प्रदान करे माने दृढ़ता प्रदान करें कोष को किए से ना प्लांट सेल को उद्भिद कोष को कोष भित्ति ये प्रोटेक्टिव नेचरिंग जेहेतु बाहर पटर घोड़ी सी सब विपद शत्रु मान आक्रमण रक्षा कर कि नहीं प्रोटेक्शन देव मेंटेन ऑस्मोटिक प्रेशर एंड हेल्प्स डू नॉट टू ब्लास्ट। ऑस्मोटिक माने कौन ऑस्मोसिस माने कौन ना मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट फ्रॉम द हायर कंसंट्रेशन टू द लोअर कंसंट्रेशन। सॉल्वेंटा सब किए हुए द्रावक ना जल जो अधिक जल कोष भितर को ऑस्मोसिस पशि जाती ताले कोष भितरटा फाटी न जाओ अधिक पानी पशिगला मैंने कोष भितरटा कोषटा फुली कि नहीं से फुलिक न फाटी जाऊ न ब्लास्ट हो ये कामटा ऑस्मोटिक प्रेशर को किए बैलेंस करे ना सेल वाल बैलेंस करे। आम ये वीडियो रे सेल रो इंट्रोडक्शन पढ़िले सेल रो गोटे आम पढ़िले कौन ना ऑर्गेनेल सेल वाल भितर जदि आपको वीडियो टी भल लगे आपण आम सहित एमती प्रत्येक चैप्टर थ्योरी एम सी क्यू आउ नोट सबकि इंटरेस्टेड थे तेल वीडियो आम कौन करेंगे ना कमेंट करके कहे जॉइनिंग प्रोसेस ना जो नंबर आपन को कहगला से नंबर आप करेंगे ना मेसेज करेंगे सुजित सार को यही थर प्रथम थर पर मुँह कौन ना सार ओडिया ट्यूशन फैमिली रे कौन करी ना बायोलोजी संपूर्ण सिलेबस मुँह पढ़ेबी आ जो मैंने मो सहित पढ़ाया को इंटरेस्टेड थे डेफिनेटली सार ओडिया ट्यूशन फैमिली जॉइन करूँ जोरदार प्रिपेरेसन हम यही थर आम कौन करा ना 100% सक्सेस करके देखा। मोर आशा और विश्वास आपण मैंने जोरदार पढ़े जबरदस्त पढ़े एमती पढ़े एग्जाम आपण देखि डरीज क्वेश्चन आम एमती प्राक्टिस करवा आम प्रिपेरेसन बाहर ही क्वेश्चन नायोलोजी 90 क्वेश्चन आसूँ आम 85 टारगेट नवा आउ 4-5 बाहर पढ़ू
आमे जदि 85 स्कोर कले आम तो डेफिनेटली जॉब हो गला। आपण बायोलॉजी रे 85 स्कोर कर पकाइले, केमिस्ट्री रे 20 अराउंड स्कोर कले हेगला 105, ता सहित पेडागोजी रे 10 लगेबे माने 1015, आ 1015 10 पाइले माने 100 क्रॉस करियो माने आपण को जॉब पाइबार के अटकेई परिबे नै। ताले बायोलॉजी आमन को कोन करिवो ना चाकरी करिवार बेस्ट अपॉर्चुनिटी देबो बायोलॉजी। जीए बायोलॉजी रे 80 क्रॉस करिला ता जॉब 100% से जो माने कैटेगरी रहू, एसटी हो, एससी हो, एसबीसी हो, यूआर हो, आमर पढ़िबार अछि जो मानकर जोश हाई से माने आम सहित डेफिनेटली जॉइन करिवे। आपण को क्लास रे माने मन दुख होबार नाही कि मु पेमेंट करके जॉइन करिछि बोली मते सैटिस्फैक्शन लागू नाही, सेतिपई जबरदस्त करके वीडियो को शेयर करिवे, कमेंट करिवे, आ पढ़ा कोळा लागिला कमेंट माध्यम रे जणैबे। आपण को पॉजिटिव फीडबैक आमको आगु को नबारे सहाय्य करिवो। धन्यवाद।